Hello, dear children. I hope you all are well and doing great in your life. Dear children, आज हम कक्षा 6 की पाठ्यपुस्तक वसंत से वह चिड़िया जो कविता को पढ़ेंगे और इस कविता के जो कवि हैं वे हैं केदारनाथ अग्रवाल। इस कविता में कवि ने एक छोटी सी चिड़िया के स्वभाव के बारे में बताया है और बताया है कि वह चिड़िया कैसी है, नीले पंखों वाली है और वह कैसी है, वह बहुत ही संतोषी स्वभाव की है। तो आइए चैप्टर शुरू करते हैं। वह चिड़िया जो चोंच मारकर दूध भरे जुंडी के दाने रुचि से रस से खा लेती है, वह छोटी संतोषी चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे अन्न से बहुत प्यार है। वह चिड़िया जो कंठ खोल कर बूढ़े वन बाबा की खातिर रस उड़ेल कर गा लेती है, वह छोटी मुँह बोली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे विजन से बहुत प्यार है। वह चिड़िया जो चोंच मारकर चढ़ी नदी का दिल टटोल कर जल का मोती ले जाती है, वह छोटी गर्बीली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे नदी से बहुत प्यार है। और इस कविता के कवि हैं श्री केदारनाथ अग्रवाल जी। आइए बच्चों, इस कविता का सरलार्थ जानते हैं। इस कविता के माध्यम से कवि एक छोटी सी चिड़िया के बारे में बताते हैं कि वह चिड़िया बहुत छोटी सी है और वह चोंच मारकर दूध से भरे हुए जुंडी के दानों को बड़ी इच्छा से, बड़ी रुचि से, बड़े मज़े से खाती है। जुंडी के दाने का अर्थ है जौ के दाने। और वह चिड़िया कैसी है? वह छोटी सी चिड़िया है और वह संतोषी है। उस चिड़िया के पंख जो हैं वे नीले रंग के हैं और इस नीले रंग वाली चिड़िया को अन्न से और अनाज से बहुत प्यार है। उसे जुंडी के दानों को खाना बहुत ही पसंद है। आगे कवि कहते हैं कि वह चिड़िया जो है वह ऊंचे स्वर में, कंठ खोलकर का अर्थ है वह ऊंचे स्वर में क्या करती है? बूढ़े वन बाबा की खातिर गाना गाती है। बूढ़े वन बाबा यानी कि जिस जंगल में वह लंबे समय से रहती है वह पुराना जंगल है, इसलिए उसे क्या कहा गया है? बूढ़े वन बाबा की खातिर, यानी कि उस प्यारे से जंगल के लिए वह मीठी सुरीली आवाज़ में गाती रहती है। और कैसे गाती है? रस उड़ेल कर। रस उड़ेल कर का अर्थ है मधुर स्वर में, बड़े ही मधुर स्वर में वह क्या करती है? उस जंगल के लिए बड़े प्रेम से गीतों को गाती है। वह चिड़िया क्या करती है? वह बड़ी ही मुँह बोली है। वह छोटी है किंतु वह कैसी है? मुँह बोली है। मुँह बोली का अर्थ है कि वह स्वयं की तारीफ खुद करने वाली है। और उसके पंख कैसे हैं? वह नीले पंखों वाली है और उसे विजन से, यानी कि एकांत स्थान से बड़ा ही प्रेम है। उसे एकांत स्थान को बड़ा ही प्रेम है। आगे उस चिड़िया की विशेषता बताते हुए कवि कहते हैं कि वह छोटी सी चिड़िया क्या करती है कि चोंच मारकर और चढ़ी नदी का दिल टटोल कर, यानी कि चढ़ी नदी का अर्थ है पानी से भरी हुई नदी के बीच में जाकर वो क्या करती है? जल का मोती ले आती है, यानी कि अपनी प्यास को बुझाने के लिए वह नदी के बीचों बीच जाकर भी पानी की बूंदें ले आती है। अर्थात वह कैसी है? वह बड़ी ही साहसी है और वह छोटी सी गर्वीली चिड़िया है, यानी कि जो भी कार्य वो करती है उसमें उसे बड़ा ही गर्व का अनुभव होता है। और वह कैसी है? वह नीले पंखों वाली है और चिड़िया कहती है कि उसे नदी से बड़ा ही प्रेम है। उस चिड़िया के पंख कैसे हैं? उस चिड़िया के पंख नीले हैं और वह छोटी सी चिड़िया जो है उसे नदी से भी बड़ा ही प्रेम है। इस कविता के माध्यम से कवि मनुष्य को यह सीख देते हैं कि व्यक्ति को साहसी होना चाहिए, आत्मसम्मान से भरपूर होना चाहिए और कैसा होना चाहिए? स्वाभिमानी होना चाहिए और कार्य को तत्परता से करने वाला होना चाहिए। I hope children you have enjoyed this poem. Happy learning.